इस वीडियो में ये स्टेप आपको सारे हम दिखाएंगे। इसमें क्या प्रॉब्लम थी और इसको हमने रिमूव किया। पहले हम बैटरी को रिमूव करते हैं, उसके बाद एयर क्लीनर को रिमूव करते हैं, फिर हम एक एक करके सब चीज़ें रिमूव करते जाते हैं। एक्सल और फिर व्हील खोलते हैं, माउंटिंग खोलते हैं, फिर हम सलफ और गाड़ी के बोल्ट खोल के गाड़ी उठा के शील्ड खोलते हैं। एक एक करके हर चीज़ को हम एक स्टेप बाय स्टेप रिमूव करते जाते हैं। फिर एक्सल निकालते हैं, उसके बाद रियर माउंटिंग खोलते हैं, फिर हम गियर को रिमूव करते हैं। अभी हम ये आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। ये आप देख सकते हैं क्लच प्लेट, ये आप देख सकते हैं ये कैसे बिल्कुल खुश्क हुआ हुआ है। अब ये जो है ये जगह पे इसकी रस्ट आई हुई है, जिसकी वजह से जब गाड़ी स्टार्ट करते थे तो वो वाइब्रेट होती थी और गाड़ी के अंदर एक एबनॉर्मल साउंड होती थी। ये इसके अंदर रस्ट है जो कि हम अभी साफ करके फिर इसको लगाएंगे। ये क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसलिए हम इसको कुछ भी नहीं करेंगे। ये गियर लीवर है, इसके ऊपर हम ये रबड़ उठाते हैं और इसके अंदर अब आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा रस्ट है। जब गाड़ी का क्लच प्रेस करते थे और रिलीज़ करते थे तो ये डस्ट की वजह से गाड़ी के अंदर एबनॉर्मल नॉइज़ आती थी, जिसकी वजह से इरिटेशन होती थी। तो फिर हमने जब इंस्पेक्शन की तो इसमें ये प्रॉब्लम नज़र आई। हमने जब क्लच रिमूव किया तो ये इसके अंदर ये आप देख सकते हैं कितनी डस्ट है। फिर हम इसको अब पेट्रोल से धोते हैं। पेट्रोल से धोने के बाद हम इसको साफ सूफ, ये आप देख सकते हैं कि अब बिल्कुल क्लीन हो चुका है। क्लीन करने के बाद हम इसे अब अच्छे से ग्रीसिंग करेंगे और ग्रीसिंग करने के बाद हम एक एक करके इस सब पार्ट्स को वापस फिक्स करना शुरू करेंगे। याद रहे इस जगह पे ग्रीस अच्छे से करनी चाहिए, क्योंकि यही जगह से गाड़ी का क्लच प्रेस और रिलीज होता है। अगर ये सही से ग्रीस ना हो तो फिर गाड़ी के अंदर प्रेस करने में और रिलीज करने में क्लच आवाज़ आती है। तमाम पार्ट्स को हम अच्छे से ग्रीस करेंगे, उसके बाद हम क्लच पैरिंग को और इसको हम फिक्स करेंगे गियर के अंदर, और गियर की जो शाफ्ट है उसको भी अच्छे से ग्रीसिंग करेंगे और ये क्लच के बैरिंग को भी अच्छे से ग्रीसिंग करेंगे और उसके बाद हम इसको फिक्स करेंगे। अच्छे से ग्रीसिंग के बाद हमें प्रेस करके चेक करना चाहिए कि अब तो आवाज़ नहीं बना रही है। उसके बाद हम डॉवल्स वगैरह को ग्रीस करके क्लच एडजस्ट करेंगे, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, और फिर हम गियर को जोड़ना शुरू कर देंगे। फिर स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे हमने जो जो चीज़ जैसे जैसे रिमूव की थी हम वैसे ही माउंटिंग, एक्सल और इसका गियर ऑयल डालेंगे, माउंटिंग डालेंगे, बैटरी लगाएंगे, एयर क्लीनर, और स्टेप बाय स्टेप हम गाड़ी की हर चीज़ को फिट करते जाएंगे। अभी अभी हम इसमें गियर ऑयल डाल रहे हैं। ये गियर ऑयल जो है हमने नया डाला है। अब हम इसके बाद आवाज़ चेक करते हैं तो गाड़ी 100% ओके हो चुकी है। अब प्रेस करने और रिलीज़ करने में कोई आवाज़ नहीं आती है। टोयोटा यारिस की गाड़ी है ये।